गाइस फिलहाल हमारी बाइक में जो है यहाँ से काफ़ी सारी आवाज़ आ रही है। यहाँ पे ये जो नट होता है, ये स्क्रू वगैरह ये गिर चुका है, ये जो फ्री हो चुका है एरिया। तो हम यहाँ से आए हैं यहाँ पे शॉप में। तो फिलहाल अभी हम इसको कराएंगे, फिर से ठीक कराते हैं गाइस। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है नट हमारा प्रॉपर लग चुका है। तो देखते हैं कि अब जो है ये आवाज़ करता है या नहीं। तो ये जो है काफ़ी ऐसे इरिटेटिंग वाली साउंड कर रहा है कब से। गाइस अभी एक और स्क्रू ढूंढ रहे हैं भैया, तो प्रॉपर जिसकी फिटिंग आएगी तो उसको ही लगाएंगे। हमने इसको जो है फिक्स करा दिया प्रॉपर। एंड अब जो है ये देखेंगे, ये वाला जो पार्ट है ये भी काफ़ी ऐसे हिलता वगैरह वाइब्रेटिंग वाली साउंड करता है। तो इसको भी प्रॉपर हम टाइट कराएंगे आज। तो ये वाला जो इशू था वो हमने सॉर्ट आउट कर दिया। एंड अब जो है आई होप कि साउंड ना करें। तो गाइस फिलहाल हमारे कुछ और फ्रेंड ओ गाइस जरूर लगाएंगे। और कैसे हो? ठीक हो? ओ भाई बस यार फिर लगाएंगे आपके साथ। और बताओ कैसे हो? और ठीक हो? नहीं बढ़िया एकदम मस्त। तो गाइस फिलहाल हमारे यहाँ पे कुछ फ्रेंड्स और हमारे मिल चुके हैं। हाँ जी। तो गाइस आप ज़रूर चेकआउट करना किसी दिन। हम ये भाई की बाइक है, इसके साथ हम करेंगे ड्रैग रेस तगड़ी वाली। तो वही फिर मज़ा तो काफ़ी आएगा। तो हम ना वही फिर ना किसी दिन में करेंगे रेस, है ना? फिर काफ़ी इंजॉय करेंगे। तो और बताओ एकदम ठीक हो ना आप? तो गाइस फ़िलहाल अभी हम जा रहे हैं जम्मू की तरफ। तो मैं इस टाइम चला रहा हूँ अपनी अल्टो K10 एंड काफ़ी मज़ा आ रहा है इसको चलाने में। एंड आज जो है धूप भी काफ़ी अच्छी खासी है। तो आज कुछ सामान वगैरह लेना है हमने जम्मू से। एंड छोटा मोटा काम है हमें जम्मू में, तो वो भी हम डन करेंगे अच्छे से। तो फ़िलहाल गाइस इस टाइम अभी हम पहुँच चुके हैं गगवाल में। तो इस टाइम काफ़ी मज़ा आ रहा है मेरे को गाड़ी चलाने में। काफ़ी स्मूथ ड्राइव हो रही है इसकी। एंड रोड में आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे से वो हैं, फ्लावर्स हैं। तो गाइस आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हैं। तो स्पीड इस टाइम हमारी चल रही है 70 के अप्रॉक्स हम चल रहे हैं। तो आज जो है हम इसके साथ के साथ माइलेज का भी थोड़ा ध्यान ही रखेंगे, क्योंकि गाइस ये जो है कुछ माइलेज इसकी मतलब ठीक नहीं लग रही मेरे को। तो हो सकता है सर्विसिंग कराने वाली है हमारी इस वजह से। बट कोई बात नहीं, आज जो है हम इसकी माइलेज टेस्टिंग प्रॉपर करेंगे कितनी माइलेज देती है आज। तो गाइस इस टाइम अभी हम पहुंच चुके हैं सांबा में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब जो है आगे एक बड़ा सा ही मतलब स्पीड ब्रेकर है। तो ये जो है हर बार मतलब गाड़ी अगर थोड़ी हाई स्पीड में हो तो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। तो इस बार मैंने थोड़ा ध्यान ही रखा था। तो मैंने जो है पहले अपनी स्पीड जो है बिल्कुल स्लो कर ली थी। तो इस वजह से हमारा जो है मतलब इतना ज़्यादा बम्प नहीं लगा हमें। नहीं तो ऐसे काफ़ी मतलब ऐसे मतलब कुछ अजीब सी साउंड आती है जब भी गाड़ी हमारी गड्ढे में गिरती है। तो अभी हम पहुँच चुके हैं फ्लाईओवर में। एंड ये काफ़ी अच्छा खासा फ्लाईओवर है। एंड गाइज़ यहाँ पे व्यू जो है काफ़ी अच्छा है। बहुत ही मज़ा आता है यहाँ पे गाड़ी चलाना में। स्पेशली ऐसे लगता है कि ऐसे आप पता नहीं कहाँ पे गाड़ी को चला रहे हैं। काफ़ी मज़ा आता है यहाँ पे। तो गाइज़ अभी जो है हम जो है एक्सप्रेस हाईवे जो कि नया यहाँ पे बना है, तो हम वहाँ पे पहुँचने वाले हैं। तो यहाँ पे गाइज़ उससे पहले यहाँ पे इस टाइम जहाँ हम पहुँचे हैं यहाँ पे काफ़ी मतलब डाइवर्जन है बीच में। एंड काफ़ी सारी गाड़ियाँ यहाँ से क्रॉसिंग करती है। तो हमें यहाँ से बिल्कुल ध्यान से निकलना पड़ेगा। तो गाइज़ अभी हम पहुंच चुके हैं फ्लाईओवर जो कि एक्सप्रेस हाईवे बना है सांबा में। तो काफ़ी मज़ा आ रहा है यहाँ पे। गाड़ी मतलब काफ़ी स्मूथली चल रही है यहाँ पे। एंड आप देख सकते हैं ये जो फ्लाईओवर है इससे हमारा जो टाइम है वो काफ़ी सेव हुआ है। ऐसे नीचे से हम जाते तो काफ़ी सारा टाइम हमारा वेस्ट होता है, काफ़ी सारा ट्रैफिक होता है। बट यहाँ पे जो है बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं है। तो काफ़ी एक प्लस पॉइंट लगा मेरे को। एंड बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है। तो वो डिस्टेंस हमारा थोड़ा ही रह चुका है, अभी हम पहुँचने वाले हैं। And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here. तो गाइज़ हम जो है यहाँ से ग्रेटर क्लास से हम जो है यहाँ पे शॉर्टकट लेंगे। तो आगे मतलब कछवानी की तरफ काफ़ी सारा ट्रैफिक होता है, तो हम यहाँ से शॉर्टकट से चले जाएंगे वहाँ से। तो गाइज़ साथ के साथ हमारे यहाँ पे जम्मू में एक कावासाकी का शोरूम खुला है। तो काफ़ी सारी सुपर बाइक्स हैं यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पे।
तो गाइज़ जब भी मैं जम्मू जाता हूँ मैं इसी रास्ते से जाता हूँ एंड जो है स्पेशली यहाँ पे जो सुपर बाइक्स हैं उनको भी बाहर से देखते देखते जाता हूँ, तो काफ़ी मज़ा आता है मेरे को सीरियसली उनको देखना सुपर बाइक्स को। एंड काफ़ी मतलब दिल को ऐसा सुकून सा मिलता है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है मेरे को बाइक्स को देख के। तो काफ़ी अच्छा शोरूम है यहाँ पे। तो फ़िलहाल अभी हम चलते हैं आगे की तरफ। तो अभी हम यहाँ से लेंगे लेफ़्ट टर्न आगे जाके, तो हम पहुँच जाएंगे सीधा जम्मू में। 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.